का देखना। ये जो चमड़ा दे कहा टोपी वाला वही तो तुमको पहनता है का चारे है का आ गया वीडियो बनाओ 2005 में 2009 में और 2014 में निकलाएगा सबको। आपने जो दुलार और प्यार और सम्मान जो बिशुनपुर विधानसभा क्षेत्र के चुनाव में हमको दिया है, हम सारे लोग चाहे वो अभिषेक करते कर्मचारियों को आगे वाला फायदा आता हम किसको लेकर जाएंगे, उनकी किस संविधान को पूरा करने के लिए तत्पर बनेंगे। हम किसी को डरावे धमकावे और बंदूक लोकतंत्र का जो माहौल बन गए वो धमका से नहीं करते। हमारे बीजेपी को खुली तौर पर चैलेंज करना चाहते हैं कि अगर तुमने दम है हमारे से चाहे बीजेपी कितने भी बड़े शख्स हो कि तू आ, अगर तुमने दम है तो बैठ के बात करते हैं। झारखंड प्रदेश की परिकल्पना तू कैसे करना चाहता है, किस नीति और